Good morning, students. Good morning, everyone. This is Dr. Anurag Singh. I welcome you on board to the present session of Daily Current Affairs Express on India's largest online learning platform, that is Unacademy. Unacademy के YouTube channel Let's Crack UPSC CSE में आप सभी लोगों का स्वागत है students. आज 23rd December we are going to see some crucial relevant current affairs from UPSC point of view plus point of view of other competition examinations. But before proceeding ahead, let me know students if I am audible and visible so that we may proceed ahead in today's session. Yes, Namaskar, Jai Hind, good morning. So this is Dr. Anurag, a passionate UPSC mentor and expert in the field for the past one decade in offline mentoring, past 1 year in online mentoring upon the Unacademy platform. In UPSC, I have appeared twice for the personality test in my 4 attempts and 4 mains. I have also worked as Assistant Commissioner of Sales Tax in Uttar Pradesh State Services through UPPCS examination, where I worked for 3 years, after which I resigned to pursue my passion of mentoring the UPSC aspirants. Telegram channel Unacademy _ Anurag Singh, जुड़ जाइएगा इस session के free PDF and further updates के लिए. And students, मैं advice करूंगा, annual price hike scheduled है from tomorrow onwards, तो 23rd December 2021 तक ये the old prices are running. ये देख सकते हैं आप, ₹3,000 से कॉम्बोस प्लस सब्सक्रिप्शन बढ़ेगा एंड ₹2,000 प्राइस हाइक ऑन प्लस जीएस सब्सक्रिप्शन एंड इफ यू टेक इट नाउ 3 months एक्सटेंशन यू आर गोइंग टू गेट. यू कैन सी इट हियर एंड ऑल्सो यूपीएससी सीएससी कॉम्बैट 56 क्वेश्चन 60 मिनट्स 26 दिसंबर इस संडे को एंड 2 जनवरी ये देख सकते हैं आप 11 AM. बेस्ड ऑन रिसेंट सिलेबस ऑफ यूपीएससी सीएससी एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस एंड क्वेश्चंस इन हिंदी एंड इंग्लिश बोथ. And there is a scholarship pool from where you can win prizes including subscriptions. The enrollment link is Anurag. Aap A-N-U-R-A-G put kijiyega, Anurag, mera naam put kijiyega, and you enroll for the test upon the Unacademy app. And also you can see what are the benefits of taking Unacademy subscription. Iconic subscription mein 1:1 live mentoring, study planner and mains question answer practice, open house with educators. Aur saath mein jo plus subscription ke benefits hote, that is unlimited access to the this classes and the multiple choice question and mock test. And for this subscription you can get loans also at 0% interest rate and no processing fees from Unacademy. एंड देखिए सब्सक्रिप्शन ऑफ अनअकैडमी 1-3 ईयर प्लस सब्सक्रिप्शन आप देख सकते हैं एंड 1-3 ईयर आइकनिक सब्सक्रिप्शन आप देख सकते हैं. यूज रेफरल कोड अनुराग ANURAG, ये आपको रेफरल कोड यूज करना टू गेट अ 10% ऑफ ऑन दिस प्लान्स एंड ऑल्सो गेट माई नोट्स बुकलेट्स एंड PDF फ्री ऑफ कॉस्ट. यस यस, गुड मॉर्निंग एवरीवन. एंड दिस इज माई प्रोफाइल लिंक अपॉन द अनअकैडमी अनुराग IMS, सर्च कीजिए और फॉलो कीजिए. और कल शाम को बहुत अच्छा सेशन हुआ था 7:30 PM पर, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस प्लस आंसर राइटिंग सेशन. आई होप ऑल ऑफ यू एंजॉयड इट. तो आज भी ये कंटिन्यू करेगा 7:30 शाम को. इट्स अ फ्री स्पेशल लेक्चर. दोज हु कुड नॉट अटेंड इट प्लीज अटेंड इट बिकॉज इट विल बी वेरी बेनिफिशियल फॉर यू. कल हम लोगों ने 8 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देखे एंड वी ऑल्सो सॉ स्टूडेंट्स 2 मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस. So that was it. That is it for the evening classes. चलिए आगे बढ़ चलते हैं. आज 23 दिसंबर है. Every news, आज news कम है. Every day अभी news थोड़ा कम आ रहे हैं, ठीक है. And every news we are going to see from 2 perspective. First is decode interlink approach. That is mains के syllabus से interlink करके 10-20 words extract करना होता है आपको उस news से, so that you may be able to go and put it in the answer sheets in your answer writing. ओवर पर्टिकुलर टॉपिक एंड +1, +2 मार्क्स आप गेन कर सकते हैं उस क्वेश्चन में. इसे वैल्यू एडिशन कहते हैं. वैल्यू एडिशन इज वेरी वेरी नेसेसरी इन आंसर राइटिंग इन द मेंस. एंड सेकंड इज 360 डिग्री अप्रोच. इट्स फॉर द प्रीलिम्स. वी जस्ट सर्च कि क्या सवाल निकल सकते हैं इस न्यूज से जो प्रीलिम्स में आ सकते हैं. तो दिस इज इट. चलिए इसी दोनों अप्रोच के साथ आज हम शुरू करेंगे पढ़ना. डिकोड इंटरलिंक अप्रोच इज फॉर द मेन्स वाइल 360 डिग्री अप्रोच इज फॉर द प्रीलिम्स. एंड टेक आउट द एटलस स्टूडेंट्स. एटलस निकालना बहुत जरूरी. GS पेपर 1-3 मेंस का सिलेबस निकालना बहुत जरूरी. न्यूज नोटबुक निकाल लीजिए, 3-4 कलर के पेन निकाल लीजिए. चलिए लेट्स टेक ऑफ इन द टुडेज सेशन. बट बिफोर दैट लेट्स सी द रिवीजन ऑफ यस्टरडे सेशन. यस्टरडे का सेशन का रिवीजन देखते हैं हम लोग, क्या क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आए थे. तो कल एक न्यूज आया था स्टूडेंट्स, दिस
हम लोगों ने इकोनॉमी से कल शुरू किया था एंड इकोनॉमी में सबसे पहला न्यूज़ आया था क्रूड ऑयल आउटपुट ऑफ इंडिया इज स्लाइडिंग डाउन. क्रूड ऑयल आउटपुट, क्रूड ऑयल पे इंडिया डिपेंडेंट है ओवर इम्पोर्ट्स, एंड क्रूड ऑयल आउटपुट और भी स्लाइड कर गया. और इसमें मेजर फर्म केवल एक ही मेजर फर्म है, वो PSU है जो प्रोड्यूस करती है क्रूड ऑयल इन इंडिया, इट्स ONGC ऑयल एंड नेचुरल गैस कॉरपोरेशन लिमिटेड. मेजॉरिटी ऑफ द क्रूड ऑयल इज प्रोड्यूस बाई दिस PSU एंड इंडिया इज डिपेंडेंट अपॉन द ग्लोबल इम्पोर्ट्स. 85% अपनी नीड्स का डिपेंड करता है इम्पोर्ट्स के ऊपर इंडिया क्रूड ऑयल के लिए. सो दिस वॉज द न्यूज प्रीलिम्स के लिए. ये डेटा इंपॉर्टेंट एंड मेन्स के लिए PSUs के रिलेवेंस में आप पुट अप कर सकते हैं या एनर्जी इन सिक्योरिटी, एनर्जी सिक्योरिटी में चैलेंजेस में आप ये पुट अप कर सकते हैं न्यूज. सेकेंड पॉइंट, वी वेंट ऑन टू सी इंडिया इज ऑन द ट्रैक ऑफ अचीविंग $400 बिलियन एक्सपोर्ट गोल फॉर गुड्स, मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट्स, गुड्स या मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट्स के लिए. और उसमें सबसे बड़ा US के लिए टारगेट, US को एक्सपोर्ट्स जा रहा है अभी, US, UAE एंड चाइना इन ऑर्डर. ये देखिए, तो ये आपको याद करना है, टॉप एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन एट प्रेजेंट जो चल रहा है, इट्स US एट प्रेजेंट इन द कंट्री. ठीक है, सो दिस वॉज वी सॉ एंड दिस वॉज दिस इज बन फॉर द प्रीलिम्स, ये ऑर्डर में याद कर लीजिए. थर्ड पॉइंट स्टूडेंट्स, वी वेंट ऑन टू सी वेयर हाउसिंग पॉलिसी आने वाला है भारत सरकार का. वेयर हाउसिंग पॉलिसी का मेजर एम रहेगा लॉजिस्टिक कॉस्ट रिड्यूस करना. अभी 14-15% ऑफ GDP है, उसको रिड्यूस करके 8-10% ऑफ GDP बनाना. और ये लॉजिस्टिक कॉस्ट कैसे ठीक किया जाएगा, कैसे रिड्यूस किया जाएगा, भाई कंस्ट्रक्टिंग वेयर हाउसेज ऑन द आउटस्कर्ट्स ऑफ द सिटीज एंड स्ट्रेंथनिंग द सप्लाई चेन. दिस इज अ वेरी वेरी क्रिटिकल टॉपिक, इट माइट कम अप इन द मेन्स सप्लाई चेन मैनेजमेंट. आई होप यू एग्री विद मी, टेल मी इन द चैट बॉक्स. नेक्स्ट न्यूज वॉज फोर्थ न्यूज विच वॉज वेरी इंपॉर्टेंट वॉज नासा का एक नया टेलीस्कोप. साइंस एंड टेक का न्यूज था, नासा का एक नया टेलीस्कोप जेम्स वेब टेलीस्कोप टू बी लॉन्च्ड एंड इन ऑन December 24 एंड लैग्रेंज पॉइंट पे जाके स्टैटिक हो जाएगी. लैग्रेंज पॉइंट पे मैंने कल क्वेश्चन भी पूछा था, लैग्रेंज पॉइंट्स आर पॉइंट्स जहां पे ग्रेविटेशनल पुल ऑफ टू अपोजिंग बॉडीज इज ऑलमोस्ट इक्वल. इन शॉर्ट, कोई भी अगर बॉडी जाएगी वहां पे तो वो स्टैटिक रहेगी, उस जगह पे लोकेटेड रहेगी स्टैटिक. तो लैग्रेंज पॉइंट्स पहले भी आए थे न्यूज में, पढ़ लीजिएगा प्रीलिम्स, इट्स वेरी वेरी एसेंशियल दिस जेम्स वेब टेलीस्कोप. ऑल्सो जेम्स वेब वर्सेस हबल टेलीस्कोप, मैंने कल फर्क बताया था, ये दोनों इंपॉर्टेंट है. नेक्स्ट वी सॉ द नेक्स्ट न्यूज विच वॉज वेरी इंपॉर्टेंट, रबर. रबर के ड्राइंग में एक नया तरीका डेवलप किया गया और उसमें एक एसिड का नाम आया, वो एसिड पहले भी इस्तेमाल हो रहा था, फॉर्मिक एसिड. फॉर्मिक एसिड के साथ अल्कोहल मिलाया जा रहा है, तो द ड्राइंग इज द ड्राइंग ऑफ रबर शीट्स इज बीइंग अचीव्ड एट वेरी फास्टर रेट. एक दिन के अंदर ड्राई कर जा रहा रबर शीट एज कंपेयर टू 5 days इन द पास्ट. सो ये रबर, रबर इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया केरल, केरल में रबर कल्टिवेशन होता है. रबर इज अ ट्रॉपिकल एवरग्रीन ट्री, ऑल ऑफ यू नो दिस, इसे याद कर लीजिएगा. नेक्स्ट एल्बिनो इंडियन फ्लैपशेल टर्टल, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट. एल्बिनो, एल्बिनिज्म क्या होता है मैंने कल बताया था, कलर कैसा है इस टर्टल का मैंने कल बताया था. एंड इट्स द लैक ऑफ टायरोसिन पिगमेंट, टायरोसिन पिगमेंट, टायरोसिन याद कर लीजिए, कल हम लोगों ने पढ़ा था, ये देखिए. और ये इंडियन फ्लैपशेल टर्टल पाया जाता है साउथ एशिया में, स्पेसिफिकली वी हैड चांस टू स्टडी अबाउट इट. तो प्रीलिम्स के लिए कल से, कल के न्यूज से ये क्रूड ऑयल आउटपुट 85% इंडियाज डिपेंडेंसी ऑन इंपोर्ट्स. सेकंड, US इज द टॉप एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन फॉर दिस ईयर, ये सेकंड न्यूज वेरी इंपॉर्टेंट. थर्ड, जेम्स वेब वर्सेज हबल टेलीस्कोप, वेरी इंपॉर्टेंट. फोर्थ, टायरोसिन पिगमेंट एब्सेंट इन इंडियन फ्लैपशेल टर्टल विच इज सफरिंग फ्रॉम एल्बिनिज्म. And this was all important in yesterday's news. चलिए आज आगे बढ़ जाए. एंड इसके अलावा यस, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम दावोस, दावोस में शेड्यूल्ड था, हर साल शेड्यूल्ड होता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम. 1973 इट वॉज फॉर्म्ड, 1971 इट वॉज फॉर्म्ड बाई क्लॉस श्वैब, अ जर्मन बॉन्ड प्रोफेसर. एंड वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का पोस्टपोन कर दिया गया मीटिंग बिकॉज ऑफ ओमिक्रॉन अराइजिंग केसेस. World Economic Forum is very important. It goes on to publish the Global Gender Gap Index, GGI. And Global Gender Gap Index, UPSC ने पूछा है पहले से 2016 के prelims में, कौन publish करता है? It's World Economic Forum.
तो चलिए ये इंपॉर्टेंट न्यूज थे स्टूडेंट्स, चलिए आज आगे बढ़ जाएं, देखते हैं आज क्या क्या इंपॉर्टेंट है। मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, एंशियंट एंड मिडिवल हिस्ट्री एंड वर्ल्ड हिस्ट्री एंड आर्ट एंड कल्चर से आज फिलहाल कुछ भी नहीं है। सेकेंड, इंडियन सोसाइटी एंड सोशल इश्यूज, आज फिलहाल कुछ भी नहीं है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, पॉलिटी, गवर्नेंस एंड इंटरनल सिक्योरिटी, लेट सी व्हाट इज इंपॉर्टेंट आउट हियर। द फर्स्ट न्यूज कमिंग अप, हीटेड विंटर सेशन कंक्लूड्स अ डे अर्ली। ओके, विंटर सेशन कंक्लूड कर गया है एक दिन पहले ही अपने प्लैंड फिनिशिंग से। और ये देखिए, गवर्नमेंट स्लैम्स द अपोजिशन फॉर डिसरप्शन इन बोथ द हाउसेज, बोथ द हाउसेज डोंट अचीव द डिजायर्ड आउटपुट। ये देखिए यहां लिखा हुआ है इस जगह पे, दोनों हाउसेस के सेशन खत्म कर दिए गए हैं और ये हाउसेस का डिजायर्ड आउटपुट नहीं निकल पाया। कितना आउटपुट निकला आइए देखते हैं। व्हाट इज दिस, इज द न्यूज आउट हियर, 48% डिजायर्ड आउटपुट ऑफ राज्यसभा का आउटपुट निकला है एज कंपेयर टू जितना उसे आउटपुट में निकलना चाहिए था उसका केवल हाफ। सो इट हैज बीन फंक्शनिंग ओनली, एफिशिएंसी इज वेरी लो दिस टाइम इन राज्यसभा। Also for Lok Sabha, it's almost 84%. That is also low out here. साफ साफ शो कर रहा स्टूडेंट्स दैट दिस कुछ ना कुछ प्रॉब्लम थी इस बार विंटर सेशन में, एंड द प्रॉब्लम बिगैन विद द सस्पेंशन ऑफ द अपोजिशन एंड MPs. डू यू एग्री, सस्पेंशन ऑफ अपोजिशन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट विच लेड टू द disruptions इन द हाउस। एंड इसका साफ साफ मतलब है दैट द रूलिंग पार्टी एंड द अपोजिशन पार्टी नीड टू कम अप टूगेदर टू कोऑपरेट टू ब्रिंग आउट द बेस्ट एफिशिएंसी फ्रॉम द हाउस, बिकॉज नो वन इज सुप्रीम टू द हाउसेस। यस दैट्स इट, कोई इससे ऊपर तो नहीं हो सकता, बिल्कुल नहीं हो सकता, भले लोकसभा हो या राज्यसभा हो, इसके ऊपर कोई नहीं हो सकता, कोई शख्स नहीं, कोई पर्सनैलिटी नहीं, कुछ नहीं, क्योंकि यही तो सबसे बड़ा एक फीचर है इंडिया के पॉलिटी का, पार्लियामेंट्री सोवरेनिटी। यस दैट्स इट। और पार्लियामेंट्री सोवरेनिटी को लेकर ही देखिए यहां लिखा हुआ है दैट हीटेड विंटर सेशन कंक्लूड्स अ डे अर्ली एंड दैट सिग्निफाइज दैट द पार्लियामेंट इज फेसिंग सम डिसरप्शंस। ये देखिए डिसरप्शंस, ये परेशानी है, चैलेंजेस है। सेकेंड, अनएथिकल, ध्यान दीजिएगा, unethical actions on the parts of the members, ye dekhiye members, and third point, no debates and discussions. Are you getting the point? No debates and discussion, yes, ye pehla news hai, dhyan dijiye, ye dekhiye, no debates and discussions. And fourth point, the parliament is facing heated debates over non-important issues, heated debates over नॉन इम्पॉर्टेंट इश्यूज, जो इम्पॉर्टेंट नहीं है उस पर डिबेट्स हो रहे हैं, जो इम्पॉर्टेंट है उस पर तो बिल पास हो जा रहा बिना डिस्कशन के। ये देखिए, सो दिस इज अ प्रॉब्लमैटिक पॉइंट आउट हियर, ठीक है। एंड इस पर डिस्कशन हम लोगों ने किया था, इवन जब मानसून सेशन हुआ था उसके बाद एक आर्टिकल आया था, बहुत अच्छा आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में, दैट रूलिंग पार्टी और अपोजिशन पार्टी के कोऑपरेशन से ही हाउस चलता है। रूलिंग पार्टी का काम होता है गवर्न करना और अपोजिशन पार्टी का काम होता है दैट उस गवर्नेंस के अंदर कमी निकालना। दोनों तभी जाकर अच्छे से काम करते हैं जब देश हित में काम करते हैं। दोनों के माइंड में एक ही चीज़ होना चाहिए, वी आर वर्किंग फॉर द कंट्री नॉट फॉर आर वेस्टेड इंटरेस्ट और फॉर द पॉलिटिकल पार्टी वी आर वर्किंग फॉर। नो, नॉट एट ऑल, नो पॉलिटिकल पार्टी कैन बी अबव द कंट्री, नो पॉलिटिकल पार्टी कैन बी अबव द houses, that's it. And this is it, you can see it here. अब ये functions of the parliament, parliament का सबसे बड़ा function होता है, highest deliberative body discusses important matters of national and international significance. ये देखिए, ठीक है, this is not important out here. ये देखिए, highest deliberative body, ये discussion and debates over every bill it should do before the bill is passed. So where to link this topic? Is this topic very, very important? Yes, it's very, very important, students. This topic is very important for the mains. Please link it with the कोई भी अगर पार्लियामेंट के ऊपर, पार्लियामेंट के चैलेंजेस, पार्लियामेंट में सेशंस में चैलेंजेस पे कुछ आएगा, डोंट फॉरगेट टू मेंशन दिस आउट हियर। एंड सेकेंड पॉइंट स्टूडेंट्स, डोंट फॉरगेट, प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कितना ड्यूरेशन होना चाहिए दो सेशंस के बीच में, एट मैक्स इट 6 मंथ्स ड्यूरेशन,
एट मैक्स बिटवीन टू सेशंस, एंड कितने सेशंस होते हैं? इट्स थ्री सेशंस इन द कंट्री, दैट इज द बजट, द मानसून एंड द विंटर सेशन. आर दीज सेशंस मेंशन इन द कॉन्स्टिट्यूशन? नो, नॉट एट ऑल. संविधान केवल इतना मेंशन करता है कि दो सेशंस के बीच में सिक्स मंथ से ज्यादा का टाइम नहीं जाना चाहिए. दैट्स इट. गॉट द पॉइंट स्टूडेंट्स? तो इसे प्रीलिम्स में भी पढ़ लीजिएगा, ठीक है, दैट क्या क्या मेंशन है और क्या क्या मेंशन नहीं है संविधान में. इट कैन कम अप इन द प्रीलिम्स. दैट्स इट. चलिए आगे बढ़ जाएं बच्चा लोग. द सेकंड टॉपिक ऑफ द डे, हालेलुया, चर्च एंड टेंपल शेयर यूलेटाइड स्पिरिट. ये देखिए, इन एन एनुअल ट्रेडिशन इन कोल्लम ऑफ केरल. हालेलुया का मतलब होता है प्रेज, प्रेज. ये देखिए, जब आप किसी को शाबाशी देते हैं, ये देखिए. In an annual tradition in Kollam of Kerala, two religious institutions unite in each other's festivities. A classical case study of secularism. ये देखिए, secular India out. You can see it here. So out. You can see it here. Carrying Christmas lanterns and filling the air with merry strains of music, carol parties perhaps least expected at the entrance of a temple, but this has happened in the country and this happens every year. Yes, a classical example of this church and temple coming up together to celebrate each other festivities. Now this is a classical example of a secular India. Yes, ye dekhiye, secularism ka kya arth hota hai, yahan se dikhta hai hamein. लोगों के कल्चर में एक दूसरे के लिए रिस्पेक्ट, ये सबसे बड़ा सेक्युलरिज्म का ये एग्जांपल है. सेकंड, क्या इसी को गिविंग रिस्पेक्ट टू ईच अदर, क्या इसी को फ्रैटर्निटी भी कहते हैं, ब्रदरहुड. ये देखिए फ्रैटर्निटी का एग्जांपल, ये देखिए. गेटिंग द पॉइंट? तो यहां से कुछ ज्यादा नहीं उठाना है, बस आपको सेक्युलरिज्म पे एक सवाल आया था 3 years back. What can France learn from, या what can Western countries learn from secularism of India? This is what they can learn. One example, ध्यान दीजिएगा, एक example जो ये learn कर सकते हैं वो ये है, that the two cultures are embedded into each other. That's it. You cannot separate these two cultures out here. Getting the point? तो secularism, fraternity and democracy. ये देखिए, democracy का मतलब आप पूछते हैं ना सर, that democracy means सर government by the people, of the people, for the people. नहीं, इसका एक सबसे बड़ा मतलब होता है giving respect to each other, giving respect to each other opinions and cultures, and this is what they are doing. So don't forget, polity में कुछ ना कुछ आएगा secularism के ऊपर, fraternity के ऊपर, democracy के ऊपर, या preamble के ऊपर mention कर दीजिएगा, बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे. केस स्टडी ये देखिए, प्लस वन प्लस टू मार्क्स मिल जाएगा, बहुत बहुत अच्छा मिलेगा इसमें. जस्ट 20 वर्ड्स, दैट इंडिया सेक्युलरिज्म कैन आल्सो बी सीन इन वेरियस फेस्टिवल्स वेयर द टू कल्चर्स फॉलोइंग डिफरेंट रिलीजन्स कम अप टुगेदर. फॉर एग्जाम्पल, द चर्च एंड टेम्पल शेयर यूनिटाइड स्पिरिट इन केरल कोल्लम डिस्ट्रिक्ट. दैट्स इट. चलिए आगे बढ़ जाएं स्टूडेंट्स. ये सेकंड न्यूज़ था आज का मेंस के लिए इम्पॉर्टेंट. थर्ड न्यूज़ ये देखिए, मैरिज एज को लेकर कॉन्ट्राडिक्शन क्यों हो रहा है, मैरिज एज को लेकर क्यों इतना बवाल उठा हुआ है, आइए ये द हिंदू में आया है आज. चेंजेस टू मैरिज एज विल कॉन्ट्राडिक्ट अदर लॉज, कन्फ्यूजन परसिस्ट कर जाएगा बहुत ज़्यादा. एंड यस, दिस वॉज वन थिंग विच वी डिडंट डिस्कस टिल नाउ. मैरिज एज बढ़ाने की, द मिनिमम एज एट मैरिज फॉर द गर्ल्स बढ़ाने की बात है, 18 साल से 21 साल करने की बात है. ये देखिए, और यही वजह कहा जा रहा है दैट ऑलरेडी जो 21 इयर्स मेल्स के लिए है, ठीक है, दिस मैरिज एज, एंड इसके नीचे चाइल्ड मैरिज माना जाएगा, यानी 21 के नीचे कोई भी चाइल्ड रहेगा फॉर द पर्पस ऑफ दिस लॉ. It is going to contradict at many places. The first place at which this will contradict, contradict means khilaf chala jayega. Kaun se act ke khilaf? Okay, voting age kya reduce kiya gaya tha? 61st Amendment Act 1988 reduced the voting age for elections to parliament and assemblies to 18 from 21. Do you agree? Tell me. Bahut, bahut important point ye dekhiye. तो 18 साल में आप वोट दे सकते हैं क्योंकि आप अडल्ट हो चुके हैं, यू आर नाउ अ
इंडियन सिटीजन हु कैन वोट एंड टेक डिसीजंस, बट आउट हियर यू आर अ चाइल्ड एज पर द न्यू मींस एज पर द मैरिज लॉज. नाउ दिस इज वेयर कॉन्ट्रडिक्शन इज कमिंग अप. ये देखिए, ये पहला पॉइंट ही देखिए. तो अब आप कहिएगा सर क्या ये इससे दिक्कत आएगी? दिक्कत आ सकती है. नाउ हु इज अ चाइल्ड, दिस कंफ्यूजन कैन कम अप. सेकेंड पॉइंट देखिए, एज ऑफ, ध्यान दीजिएगा, एज ऑफ एज फॉर डूइंग एज पर द इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट अ पर्सन शुड हैव अटेंड द एज ऑफ मेजॉरिटी इन ऑर्डर टू बी एबल टू एंटर इन टू अ कॉन्ट्रैक्ट विद अदर पार्टी. और ये एज 18 साल लिखा हुआ है मेजॉरिटी एक्ट 1875 में. सवाल केवल इतना खड़ा हो रहा है कि अगर चाइल्ड का एज यहां पे अमेंड किया गया तो वैसे ही बाकी जगहों पे अमेंड किया जाना चाहिए. दैट्स इट. सो मेजॉरिटी आउट हियर ये 18 इयर्स, मेजॉरिटी मींस द यू आर नॉट अ माइनर नाउ. ठीक है, यू आर नाउ बिकम अडल्ट एज पर दिस इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872. एंड दिस विल जस्ट बी मींस अपोजिंग द जो अभी रिसेंट चेंजेस है मैरिज लॉ में. थर्ड, ध्यान दीजिएगा, द लॉ टू पनिश सेक्सुअल क्राइम्स अगेंस्ट चिल्ड्रेन, द प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रेन फ्रॉम सेक्सुअल ऑफेंसेज एक्ट 2012, POCSO. हम लोगों ने ये एक्ट देखा था बीच में. ठीक है, टू रिकॉग्नाइजेज अ चाइल्ड एज समवन अंडर द एज ऑफ 18 ईयर्स एंड देयर बाई इंप्लाइज दैट द एज ऑफ कंसेंट फॉर सेक्स इज ऑल्सो 18 ईयर्स ऑफ एज. ये देखिए, Are you getting the point, students? Now this is where these two things, specifically the voting age and the age under protection of children from sexual offences act. Now these two are contradicting much more to this jo marriage age change kiya gaya. Theek hai, in fact sare laws ko uniformity deni chahiye thi. Is uniformity of laws needed in the country? Tell me, students. अब बोलेगा सर यूनिफॉर्मिटी नहीं रहेगी तो क्या होगा? इसी वजह से जुडिशियल केसेस राइज करते हैं. डू यू एग्री? मींस जुडिशरी में केसेस जाते हैं कि आप इंटरप्रेट कीजिए कौन बच्चा है कौन से एक्ट के तहत. ये देखिए, आर यू गेटिंग द पॉइंट? तो पहले ही जो मेन के लिए, ठीक है, मेल्स के लिए जो एज ऑफ मैरिज था 21 था, उससे पहले ही कंफ्यूजन परसिस्ट कर रहा था. अभी और कंफ्यूजन बढ़ जाएगा. दैट्स इट. So this is just going to increase the number of litigations in the judiciary. Litigations बढ़ेंगे, interpretation पे depend करेगा. इसका मतलब क्या? क्या ये गलत step है? नहीं, step गलत होने की बात नहीं हो रही. There should be a clear cut uniformity in laws. There should be a pre-planned approach how to change any law and उसके repercussions दूसरे laws पे कैसे पड़ेंगे, ये सोच समझ कर ही bill बनाया जाना चाहिए. Agree कर रहे हैं? मुझे बता दीजिए chat box में. So means repercussions on other bills should be seen and then the bill should be framed. यही वजह parliamentary committee को दे दिया गया ये bill की. अब आप देखिए कैसे चल रहा है, क्या चल रहा है, देखिए. ठीक है, इसके अलावा देखिए यहाँ पे means बहुत maximum जगहों पे minor एक बच्चे को माना गया 18 साल से नीचे. ठीक है, इसके अलावा देखिए यहाँ पे right of children to free and compulsory education 2009 guarantees access to education a child is someone between the age of 6 and 14 years. So already existent jo confusion tha, it has been increased with this increasing the marriage age, minimum marriage age to 21 years. To yahan likha hua that it's like the who is a child, now this question is coming up. While most laws fix 18 as the age when one ceases to be a child, there are exceptions. Ye dekhiye, so this is it. तो ये एक, अब आप बोलेंगे सर इसे कहाँ एडअप करेंगे? अगर ये किसी जगह पे, ध्यान दीजिए, अगर इसी बिल पे फुल फ्लेजेड क्वेश्चन आ गया तो उस बिल की कमियों में आप ये कमी दिखाइएगा. इट्स अ शॉर्ट कमिंग इन द बिल दैट इट्स कॉन्ट्राडिक्टिंग सर्टन अदर लॉज रिगार्डिंग द एज ऑफ अ चाइल्ड. ठीक है, सेकेंड पॉइंट इन द लेजिस्लेशन प्रोसेस, इन द बिल पासिंग प्रोसेस, What is the role of a parliamentary committee? Parliamentary committee को ये bill इसीलिए दिया गया है, ये एक बड़ी वजह थी. ये देखिए, Are you getting the point? तो parliamentary committee के role, अब वो तैयार करेगा report.
इसी वजह से पार्लियामेंट्री कमिटीज की जरूरत पड़ती है, इसी वजह से ध्यान दीजिएगा दो हाउसेस की जरूरत पड़ती है, इसी वजह से एक गार्जियनशिप की जरूरत पड़ती है टू द एग्जीक्यूटिव विच इज प्रोवाइडेड बाय द लेजिस्लेचर। इफ यू से दैट सर द पर्टिकुलर हाउस वन सिंगल हाउस इज सफिशियंट, द एग्जीक्यूटिव इज सफिशियंट टू पास द बिल, नॉट एट ऑल। ये वही वजह है कि टू एयर इज ह्यूमन, आप कहीं ना कहीं गलती कर बैठोगे नहीं चाहते हुए भी, उन्हीं गलतियों को निकालने के लिए पार्लियामेंट्री कमिटीज हैं वहां पे, उन्हीं गलतियों को निकालने के लिए दो हाउसेस बैठाए गए हैं, लोकसभा में पास हो जाए, राज्यसभा में डिस्कशन एंड डिबेट हो जाए उस पर। दिस इज इट। सो प्लीज डोंट फॉरगेट टू मेंशन दिस एज अ क्लासिकल एग्जाम्पल इन द रोल ऑफ पार्लियामेंट्री कमिटीज। एग्री कर रहे टेल मी स्टूडेंट्स? और लिखा हुआ है वो हु आर द एक्सपर्ट्स आर सेइंग, एक्सपर्ट्स ये देखिए पॉलिसी मेकिंग में एक्सपर्ट्स का रोल, जो पार्लियामेंट के बाहर बैठे हुए वो भी एक्सपर्ट्स हैं। ट्वीकिंग द डेफिनेशन, चेंजिंग द डेफिनेशन ऑफ अ चाइल्ड बाय अमेंडिंग द एज क्राइटेरिया शुड बी डन ओनली व्हेन इट इनेबल्स समवन, नॉट डिप्राइव समवन ऑफ देयर राइट्स। वेरी क्रिटिकल स्टेटमेंट कमिंग अप, ये देखिए वेरी क्रिटिकल स्टेटमेंट कमिंग अप। एज तभी चेंज करना चाहिए, चाइल्ड मीन्स की डेफिनेशन तभी चेंज करना चाहिए जब उससे फायदा हो, घाटा मत हो। इससे तो एक घाटा हो सकता है। कैसे घाटा होगा? इससे अगर कोई चाइल्ड मैरिज हो गया, 21 इयर्स के नीचे चाइल्ड मैरिज हो गया, इट मे लीड टू दिस कन्विक्टिंग ऑफ द पर्सन्स हु आर मैरिड, कन्विक्टिंग ऑफ द पर्सन, दैट्स इट। गेटिंग द पॉइंट स्टूडेंट्स? इससे बच्चे का उद्धार नहीं होगा, हाँ गड़बड़ी जरूर हो जाएगी, ये एक्सपर्ट्स कह रहे हैं, ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है। तो तभी चेंज किया जाना चाहिए। देखिए डिफाइनिंग अ चाइल्ड बाय एज शुड बी डन ओनली व्हेन इट इनेबल्स राइट्स एंड इट मे इवन क्रिमिनलाइज द यंग पीपल सेज द एक्सपर्ट्स, अगर ये बिल पास हो गया। अब आप कहिएगा ठीक है सर, क्या ये क्या ये बिल नहीं लाया जाना चाहिए था? बिल लाया जाना चाहिए था, बट यस विद प्रॉपर स्टडीज, दैट्स इट। सोचिए एक कोई भी बिल का कितना बड़ा रिपरकशन होता है। 140 करोड़ जनसंख्या का देश है, जब परिवार में आप बिना डिस्कशन के कोई डिसीजन लेते हैं, डू यू एग्री इफ यू टेक अ डिसीजन इन द फैमिली? फॉर एग्जांपल आपको कहीं पर जमीन लेना है, आपने डिसीजन ले लिया बिना डिस्कशन किए, जाकर जमीन ले लिया, मालूम चला बाद में फ्रॉड हो गया, उसमें आपके पैसे लुट गए। अब आप बताइए क्या वहाँ एक छोटी एक फैमिली में डिस्कशन के बिना कुछ होता है? तो ये प्रॉब्लम्स अराइज करती हैं। सोचिए कंट्री लेवल पर क्या होता है। गेटिंग द पॉइंट? तो चलिए आगे बढ़ जाएं स्टूडेंट्स। दिस इज इट द थ्री न्यूज वी सॉ आउट हियर अबाउट फ्रॉम इंडियन पॉलिटी। वन वाज हाउसेस के सेशंस, सेकंड वन वाज द हालेलुया सेक्युलरिज्म प्रेजिंग द टू कम्युनिटीज द चर्च एंड द टेम्पल आउट हियर, एंड थर्ड पॉइंट दिस एज मैरिज एज चेंजेस will lead to contradictions and will lead to increased litigation. Judiciary कह रहा क्या कर रहे हो, मेरे ऊपर बढ़ जाएगा वर्कलोड। ही देखिए तो चलिए आगे बढ़ जाए। नेक्स्ट इंटरनेशनल रिलेशंस एंड इंस्टीट्यूशंस का न्यूज, जीएस पेपर टू का ही टॉपिक। पहला न्यूज, इंडिया गिव्स 10 लाख डोजेज, 1 मिलियन डोजेज दैट इज टू म्यांमार। इंडिया का शुरू हो गया वैक्सीन डिप्लोमेसी, इंडिया का शुरू हो गया गुडविल डिप्लोमेसी म्यांमार के लिए, गुडविल डिप्लोमेसी एंड वैक्सीन डिप्लोमेसी। ये देखिए क्रिमिनलाइज यंग पीपल का मतलब होता है उस बिल के कारण जो बच्चे हैं जिनकी शादी की गई उन वो भी दोषी ठहराए जाएंगे, बस दैट्स इट, नथिंग एल्स। तो चलिए हम लोगों ने कल एक आर्टिकल देखा था, स्ट्रक्चरल कुछ परेशानियां हैं सोसाइटी में, उसे ठीक कर दिया जाएगा तो बाय डिफॉल्ट जो एम्पावरमेंट की बात कर रहे हैं वल्नरेबल सेक्शंस की, वुमेन की एम्पावरमेंट की गांव में, वो अपने आप ठीक हो जाएगा। जड़ से किसी चीज को उठाना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई बीमारी होती है, इफ यू गिव पैरासिटामोल फॉर फीवर बट द इलनेस इज समथिंग एल्स, कोई इन्फेक्शन है,
So paracetamol will just remove your symptoms. It is not going to treat you completely. You will need antibiotics, yeah, antiviral medications to treat the disease. I suppose you agree with me. Tell me in the chat box. तो ठीक है, देखते हैं अगला टॉपिक, वैक्सीन या गुडविल डिप्लोमेसी इंडिया का। और ये टॉपिक और भी है स्टूडेंट्स, इंडिया एंड इट्स नेबरहुड, ये देखिए इंडिया एंड इट्स नेबरहुड रिलेशंस, ये देखिए, ये जरूर से ध्यान दीजिए इस टॉपिक के ऊपर। और यहाँ पे इंडिया वेडनेसडे गेव 1 मिलियन डोजेस ऑफ COVID-19 वैक्सीन टू म्यांमार एज द कंट्री ग्रैपल्स विद द ब्रेकडाउन इन द लॉ एंड ऑर्डर फॉलोइंग द मिलिट्री टेक ओवर इन फेब। एक साल होने को मिलिट्री टेक ओवर के म्यांमार कंट्री, ये देखिए म्यांमार ऑल्सो कॉल्ड एज बर्मा। म्यांमार इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंट्री फॉर इंडिया बिकॉज नॉर्थ ईस्ट इंडिया के लगभग 4 स्टेट्स अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर एंड मिजोरम आर हैविंग देयर बाउंड्रीज विद म्यांमार। ये देखिए कैपिटल सिटी ने पी डॉ इन म्यांमार, ये देखिए। एंड सिग्निफिकेंस, म्यांमार क्यों जरूरी है इंडिया के लिए, ध्यान दीजिएगा। इंडिया एंड म्यांमार हैव ट्रेडिशनली हैड मच इन कॉमन विद कल्चरल, कल्चरल तो है ही, सिमिलैरिटीज बुद्धिज्म का, हिस्टोरिकल इट वॉज अ पार्ट ऑफ ब्रिटिश एम्पायर, एथनिक एंड रिलीजियस टाइज, इन एडिशन टू शेयरिंग अ लॉन्ग जोग्राफिकल लैंड बॉर्डर एंड मैरिटाइम बाउंड्री इन द बे ऑफ बंगाल। इंडिया ने इसी वजह से म्यांमार से दोस्ती बहुत दिन से जारी रखी है। इवन द फेमस कलादान मल्टी मॉडल ट्रांजिट कॉरिडोर, मल्टी मॉडल ट्रांजिट कॉरिडोर इज अ क्लासिकल एग्जाम्पल ऑफ इंडिया म्यांमार फ्रेंडशिप, ये देखिए। लेकिन म्यांमार जरूरी क्यों है इंडिया के लिए, व्हाई इज म्यांमार सिग्निफिकेंट, व्हाई इज इंडिया हेल्पिंग म्यांमार, इट्स अ कनेक्टिंग पॉइंट बिटवीन साउथ एशिया एंड साउथ ईस्ट एशिया, डू यू एग्री। म्यांमार से दक्षिण पूर्वी एशिया शुरू होता है और इसी दक्षिण पूर्वी एशिया साउथ ईस्ट एशिया ने ग्रुप बनाया है आसियान, ये देखिए। सेकेंड पॉइंट, म्यांमार इज स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट टू इंडिया, इट इज द ओनली आसियान कंट्री शेयरिंग अ बॉर्डर विद इंडियाज 4 स्टेट्स, ये देखिए। Myanmar is India's gateway to Southeast Asia and could be the impetus to realize India's look east and act east policy. I have taught both these policies in the current affairs. Ye dekhiye. And fourth point, it's Myanmar has vast oil and natural gas reserves. In fact, the Irrawaddy Delta River, Irrawaddy, jante hain aap log? Irrawaddy Delta is expected to hold the fifth largest reserves of the world of natural gas, ye dekhiye at present. Yes, good morning, good morning. Ye dekhiye students and partner in BIMSTEC, ye dekhiye BIMSTEC, Bay of Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical Economic Cooperation, ye dekhiye. So ultimately India ko help chahiye Myanmar se, lekin ek dikkat hai. Myanmar mein military coup hua aur and it's anti-democratic, isliye India itna ruka hua tha. लेकिन अब होता है ना दैट चाइना वहाँ पे अपने इन रोड्स कर चुका है, तो अब रुकने से और प्रिंसिपल्स पे काम करने से काम नहीं होगा, तुरंत जाना पड़ेगा म्यांमार से दोस्ती बढ़ाने के लिए। यस, हमें पहले अपने आप को बचाना है एंड उसके लिए सब जितने स्टेप्स लिए जाएं कम है, अगर चाइना से अपने आप को बचाना है तो दैट्स इट। So don't forget to mention this example in if any question comes over India's goodwill diplomacy. I'll mention this example. If any question comes over India's vaccine diplomacy, mention this example. If any question comes over neighborhood first policy of India, neighborhood first policy, don't forget to mention it. Ye dekhiye, ye hai India ka neighborhood first policy ka classical example. Chaliye aage badhe, second news, international relations ka. Memorandum of understanding, MOU signed, agreement signed between India and Mauritius. Competition Commissions, okay, India's Competition Commission of India, CCI, and Competition Commission of Mauritius, is it a talk of discussions, debates, and collaborations in the field of economy? Yes, ye dekhiye. Anti-democratic ka matlab hota hai military rule, jahan voting nahi chal rahi hai, jahan kuch nahi hai, ek military regime aake baith gaya hai wahan pe, logon ko bolne ki azadi nahi hai us jagah pe, that's it. So out here Mauritius and India के competition commissions ने agreement sign किया, ये देखिए, and इसका साफ मतलब इसमें क्या होगा, ये agreement से क्या फायदा होगा, देखिए यहाँ पे, it is intended to promote mutual cooperation in the areas of technical cooperation, experience sharing and enforcement cooperation. Economy के field में कैसे frauds रोकने हैं, कैसे mergers and acquisitions को check करना है, ठीक है, and कैसे information exchange करना है, ये देखिए, that's it.
क्लियर स्टूडेंट्स। तो आइए देखते हैं यहां पे मॉरिशस का लोकेशन। देखिए मॉरिशस का लोकेशन, क्या ये अफ्रीकन कंट्री है? क्या मॉरिशस के लिए इंडिया ने ऑलरेडी एक इनिशिएटिव सागर लॉन्च किया था, सिक्योरिटी एंड ग्रोथ फॉर ऑल इन द रीजन? यस, इंडिया मॉरिशस रिलेशंस, इंडिया अफ्रीका रिलेशंस, डोंट फॉरगेट टू मेंशन दिस न्यूज। देखिए बे और गल्फ में मतलब बता देंगे, अभी ज्योग्राफी का टॉपिक है, ठीक है। किसी ने पूछा है गल्फ का मतलब, गल्फ इज जस्ट अपोजिट ऑफ अ पेनिनसुला। व्हाट इज अ पेनिनसुला? अ पीस ऑफ लैंड ऑन थ्री साइड्स वाटर से सराउंडेड। गल्फ जस्ट उल्टा, ऑन थ्री साइड्स लैंड, बीच में पानी का एक वाटर बॉडी, दैट्स इट गल्फ। एंड व्हाट इज बे? बे इज अ इनलेट, इनलेट जहां पहले जमीन थी, बट नाउ दैट एरिया इज ऑक्युपाइड बाई वाटर। तो ये इंडिया इंडिया अफ्रीका रिलेशंस में, डोंट फॉरगेट टू मेंशन इट, इंडिया अफ्रीका रिलेशंस बहुत आगे प्रोग्रेस कर रहा है। इंडिया का ध्यान है अफ्रीका को एम्पावर करने के लिए, वहीं चाइना का भी ध्यान है अफ्रीका के ऊपर, अफ्रीका को एक्सप्लॉइट करने के लिए। इंडिया वर्सेस चाइना इन अफ्रीका सवाल आ चुका है यूपीएससी मेंस 2015। इफ आई एम नॉट रॉन्ग, दिस क्वेश्चन वॉज आस्क्ड इन इंडिया वर्सेस चाइना इन अफ्रीका। इंडिया इज देयर टू एम्पावर, चाइना इज देयर टू एक्सप्लॉइट। दोनों में, दोनों के विजन में ही फर्क है। ये देखिए तो मॉरिशस कहां पे स्टूडेंट्स? मॉरिशस कहां पे? ट्रॉपिक ऑफ केप्रिकॉन और इक्वेटर के बीच में है क्या? देखिए इज इट अ ट्रॉपिकल कंट्री? टर्न स्टूडेंट्स, एंड इज द ट्रॉपिक ऑफ केप्रिकॉन पासिंग थ्रू मेनी कंट्रीज ऑफ अफ्रीका? आपको देखना है कौन सी कंट्रीज ऑफ अफ्रीका से पास कर रहा है ट्रॉपिक ऑफ केप्रिकॉन। दिस इज योर होमवर्क, दैट्स इट। So that is important for prelims, the location of Mauritius, that's it. And चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये दो न्यूज थे इंटरनेशनल रिलेशंस में। थर्ड न्यूज आई देखते हैं, यूरोपियन यूनियन इनिशिएट्स एक्शन अगेंस्ट पोलैंड आफ्टर पोलैंड वायलेट्स द यूरोपियन ब्लॉक लॉज। यूरोपियन यूनियन के लॉज को वायलेट कर रहा है पोलैंड? यस, क्या हो रहा है यूरोपियन यूनियन में? यूरोपियन यूनियन इज फेसिंग न्यूमरस चैलेंजेस एट प्रेजेंट। ये देखिए चैलेंजेस, एक बड़ा चैलेंज था अभी बेलारूस से कन्फ्लिक्ट, डू यू एग्री? ये देखिए बेलारूस से कन्फ्लिक्ट, एक और बड़ा चैलेंज है स्टूडेंट्स, माइग्रेंट क्राइसिस। ये देखिए माइग्रेंट्स एंड रेफ्यूजी क्राइसिस, ये देखिए इन यूरोपियन यूनियन एक बड़ा चैलेंज है। कोविड 19 सबसे ज्यादा यूरोपियन यूनियन में ही फैल रहा है। ये देखिए ओमिक्रॉन, ये देखिए 1 लाख केसेस इन यूके, दैट इज नॉट मीन्स दैट इज वेरी सीरियस इश्यू आउट हियर। एंड इसके अलावा फोर्थ पॉइंट ये देखिए, अब ब्रेक्जिट, ब्रेक्जिट भी हुआ ना, ब्रिटेन का एग्जिट फ्रॉम यूरोपियन यूनियन, यस दैट वॉज अ चैलेंज, परेशानी यूरोपियन यूनियन के लिए। एंड फिफ्थ पॉइंट अभी जस्ट आज का न्यूज है, यूरोपियन यूनियन अनाउंस्ड ऑन वेडनेसडे इट इज लॉन्चिंग लीगल एक्शन अगेंस्ट पोलैंड, पोलैंड इज अ मेंबर ऑफ ईयू फॉर इग्नोरिंग यूरोपियन यूनियन लॉ एंड अंडरमाइनिंग द इंडिपेंडेंस ऑफ इट्स नेशनल जुडिशरी। ओके, यूरोपियन यूनियन लॉ को अंडरमाइन किया है पोलैंड ने। ये देखिए अंडरमाइन का मतलब होता है ध्यान नहीं दिया है, बोला नहीं नहीं ध्यान देंगे, मेरा मन कर रहा है नहीं ध्यान देने का। एंड दिस इज एस्केलेटेड, एस्केलेटेड द फीवर बिटवीन वॉर्सो, वॉर्सो इज द कैपिटल ऑफ पोलैंड वर्सेज ब्रसेल्स, ब्रसेल्स इज द हेडक्वार्टर्स ऑफ यूरोपियन यूनियन। ये देखिए तो यूरोपियन यूनियन इज फेसिंग मैसिव चैलेंजेस। दिस क्वेश्चन कैन कम अप इन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इन जी एस पेपर 2, इट कैन ऑल्सो कम अप इन वर्ल्ड हिस्ट्री, डोंट फॉरगेट टू मैंशन दिस न्यूज। ठीक है, यस टेररिज्म इज ऑल्सो वन ऑफ द चैलेंज बींग फेस्ड, ये देखिए इन यूरोपियन यूनियन। इज इट क्लियर स्टूडेंट्स? ये देखिए चलिए आगे बढ़ जाएं इंटरनेशनल रिलेशंस में। एक लास्ट न्यूज, टाटा स्टील्स यूके प्लांट हेल्प्स बिल्ड लार्जेस्ट ऑफशोर विंड फार्म। तो क्या ये इंडियन कंपनी, इंडियन डायस्पोरा, क्या इनकी बात हो रही है? देखिए इंडियन कंपनी का रोल अब्रॉड, ये देखिए क्या इसमें बहुत सारे इंडियन डायस्पोरा काम कर रहे होंगे? यस, ये देखिए इंडियन डायस्पोरा इंक्लूडिंग NRIs, ये देखिए कहाँ पे काम कर रहे होंगे? टाटा स्टील, देखिए फाइनेंशियल एक्सप्रेस का ये न्यूज़, ये देखिए फाइनेंशियल एक्सप्रेस का न्यूज़, टाटा स्टील्स यूके प्लांट कहाँ पे है? ये देखिए पोर्ट टैल्बोट में, पोर्ट टैल्बोट इज लोकेटेड आउट हियर। ये देखिए ये यूके का आप मैप देख रहे हैं, ये देखिए यहाँ पे वेल्स प्रोविंस, ये देखिए वेल्स, वेल्स का कैपिटल कार्डिफ, कार्डिफ के जस्ट वेस्ट में पोर्ट टैल्बोट लोकेटेड अपॉन द मैप। ये देखिए
पोर्ट टैल्बॉट स्टील मेड एट टाटा स्टील्स पोर्ट टैल्बॉट, ये देखिए टैल्बॉट TLBOT पोर्ट, एक समुद्री एक बंदरगाह है, इट्स अ सी पोर्ट। पोर्ट टैल्बॉट प्लांट इन वेल्स इज बिहाइंड द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ऑफशोर विंड फार्म। ऑफशोर मींस इन द ओशन द विंड फार्म इज बीइंग बिल्ट अप, ये देखिए इन द ओशन द विंड फार्म इज बीइंग बिल्ट अप। तो इंडिया ने भी क्या नेशनल ऑफशोर विंड एनर्जी पॉलिसी लॉन्च किया, टेल मी, नेशनल ऑफशोर विंड एनर्जी पॉलिसी ये देखिए इंडिया ने भी लॉन्च किया है, सीइंग द कंट्रीज ऑफ यूरोप, ये देखिए, एंड ये लॉन्च हुआ है 2015 में। ऑफशोर विंड एनर्जी का मतलब होता है समुद्र में जाके विंड मिल सेटअप करना, बिकॉज विंड्स आर स्ट्रॉन्गेस्ट ओवर द ओशंस। आई होप यू एग्री, क्लियर? क्या सबसे तेज हवाएं समुद्र के ऊपर होती हैं? यस, इट इज नॉट द विंड्स आर नॉट स्ट्रॉन्ग ऑन द ओवर द लैंड बिकॉज इतनी बिल्डिंग्स, इतना पॉपुलेशन, जनसंख्या, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है, अब आप बोले बोलिए सर इस न्यूज को कहाँ लिंक करें, रोल ऑफ इंडियन डायस्पोरा, रोल ऑफ इंडियन कंपनीज अब्रॉड। यस, इंडियन डायस्पोरा के ऊपर एक सवाल तो हर साल आ रहा है, ये देखिए इंडियंस अब्रॉड उनका रोल क्या, ये देखिए ये स्टडी, एंड ये कहाँ पे लोकेट हुआ है, कहाँ पे, ये देखिए डॉगर बैंक में, दिस एरिया इज नोन एज डॉगर बैंक। ओके, डॉगर बैंक ज्योग्राफी में कहीं पढ़ा था, फिशिंग एरिया है, बहुत फेमस है फिशेस के लिए, फिशरीज के लिए, फिशरीज के लिए वर्ल्ड में तीन जगह हैं ट्रेडिशनल ज्योग्राफी में बहुत फेमस थी, एक था ग्रैंड बैंक्स, सुना है आपने ग्रैंड बैंक्स, टेल मी, कनाडा के पास में, एक था जॉर्जेस बैंक्स यूएस के पास में, ये देखिए जॉर्जेस बैंक्स, और तीसरा है डॉगर बैंक्स, ये देखिए यूके के पास, पोर्ट टैल्बॉट के पास डॉगर बैंक। कौन सा यहाँ पे सी है जहां पे ये डॉगर बैंक पाया था, इट्स नॉर्थ सी रीजन, आई होप यू एग्री। ये देखिए प्रीलिम्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दिस मच इंफॉर्मेशन, डॉगर बैंक, ग्रैंड बैंक, जॉर्जेस बैंक, नॉर्थ सी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो देखिए एक न्यूज कहां तक हमें नॉलेज दे रहा है बैकग्राउंड से प्रीलिम्स के लिए, दैट बिकम्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो चलिए आगे बढ़ जाए स्टूडेंट्स, मेंस में लिंक कीजिएगा रोल ऑफ इंडियन डायस्पोरा अब्रॉड एंड प्रीलिम्स के लिए, मल्टीपल इंफॉर्मेशन कमिंग अप आउट हियर। लेट्स सी द नेक्स्ट टॉपिक, लेट्स शिफ्ट टू द नेक्स्ट दिस न्यूज, जीएस पेपर 3 इंडियन इकोनॉमी एंड डेवलपमेंट आज का न्यूज है। इंडिया ओवरटेक्स यूके टू होस्ट थर्ड लार्जेस्ट नंबर ऑफ यूनिकॉर्न्स इन द वर्ल्ड। देखिए नाउ व्हाट आर यूनिकॉर्न्स, दैट डेफिनेशन बिकम्स इंपॉर्टेंट। यूनिकॉर्न्स आर अनलिस्टेड कंपनीज, यस, जिनके शेयर्स कहीं लिस्टेड नहीं है शेयर मार्केट में, अनलिस्टेड कंपनीज विद अ वैल्यूएशन ऑफ $1 बिलियन, $1 बिलियन के ऊपर के वैल्यू की कंपनीज। ये देखिए जो अभी तक लिस्टेड नहीं है, फॉर्मली शेयर मार्केट में आई नहीं है, बड़ी बड़ी कंपनीज, इनफैक्ट इन्हीं को यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स कहते हैं। ये देखिए, यस यस, ये ओवरऑल ये करंट अफेयर्स सारे एग्जामिनेशंस को कवर कर रहा है, ठीक है। नाउ व्हाट इज दिस रिपोर्ट, इंडिया हैज ओवरटेकन द यूके टू होस्ट टू रैंक थर्ड विद 54 यूनिकॉर्न्स ग्लोबली अकॉर्डिंग टू अ न्यू ह्यूरन इंडिया रिपोर्ट। द रिपोर्ट शोड दैट बेंगलुरु हैज मोर यूनिकॉर्न्स देन सिटी सच एज बॉस्टन, बॉस्टन से ज्यादा बेंगलोर में यूनिकॉर्न्स, पालो आल्टो, पेरिस, बर्लिन एंड शिकागो। बैंगलोर हैज 28 यूनिकॉर्न्स आउट ऑफ 54 इन इंडिया। ये देखिए 28 कंपनीज $1 बिलियन के ऊपर की वैल्यू की बैंगलोर बेस्ड है, 54 कंपनीज जो इंडिया में है। नेक्स्ट रैंक वन पे कौन है, इट्स यूएसए। यूएसए की कितनी कंपनीज है ध्यान दीजिएगा, यूएसए हैज मोर देन 200 कंपनीज एज यूनिकॉर्न्स, 200 के ऊपर, यस, ये देखिए 200 के ऊपर, जस्ट अ मिनट, एग्जैक्ट डेटा मैं बता दूंगा अभी आपको, इट्स रिटन आउट हियर। एंड सेकंड चाइना इज वे अहेड ऑन 76, उसके बाद इंडिया का रैंक, ये देखिए इंडिया का रैंक दिस थर्ड 54 कंपनीज के साथ, ये देखिए। सो इज दिस न्यूज इंपॉर्टेंट, यस, दिस सिग्निफाइज राइजिंग स्टार्टअप्स इन द कंट्री, यस, this signifies the startups are coming up in the country, yes, these are startups jo unlisted hain, bade bade companies nahi hai, 3-4 saal pehle form hue hain aur bahut tezi se grow kar rahe hain, that's it. This also signifies that the startups are going to lead the Indian economy in the future, yes, ye dekhiye.
यूनिकॉर्न का मतलब होता है अनलिस्टेड कंपनीज। अनलिस्टेड कहां पे? शेयर मार्केट में, यानी पब्लिक को पता ही नहीं है उसके वैल्यू का। अनलिस्टेड कंपनीज विद अ वैल्यूएशन ऑफ $1 billion और मोर। वैल्यू उसका कितना है, उसकी कीमत कितनी है? $1 billion उस स्टार्टअप की कीमत, उस कंपनी की कीमत, लेकिन अभी तक वो शेयर मार्केट नहीं गया। तो इतना पैसा कमाया कहां से वो? क्या इसके कमाने के पीछे एंजल फंडिंग, एंजल इन्वेस्टर्स होते हैं? टेल मी, एंजल फंडिंग। ये देखिए, ठीक है, द पॉइंट, यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स, दैट्स इट। ठीक है, सो दिस इज, दे आर डिपेंडेंट अपॉन द यूनि, देखिए यूनिकॉर्न्स आर डिपेंडेंट मैक्सिमम अपॉन द एंजल फंडिंग, दैट्स इट। अब आप कहेंगे सर ये न्यूज कहाँ लिंक कर सकते हैं? लिंक हो सकता है, यस, ई कॉमर्स सेक्टर में सबसे ज्यादा कंपनीज है। देखिए, इंडिया हैज 15 यूनिकॉर्न्स इन ई कॉमर्स सेक्टर, कैन यू लिंक इट इन इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स? ई कॉमर्स पे कोई सवाल आ गया, इट्स अ राइजिंग सेक्टर, यस। ये देखिए यूनिकॉर्न्स, दैट्स इट। चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, बढ़ चलते हैं अगले न्यूज की तरफ। केरला सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट व्हाइट हैज बीन प्लान्ड, व्हाइट इज फेसिंग प्रोटेस्ट। देखिए सिल्वर लाइन कॉरिडोर, ये देखिए कहाँ से कहाँ तक, कसरगोड से तिरुवनंतपुरम ऑन केरला कोस्ट। आई डिस्कस दिस वंस 8-10 months बैक व्हेन इट हैड कम अप इन न्यूज, बिकॉज इट्स एनवायरमेंटली, एनवायरमेंट को लेकर कहा जा रहा है दैट इट्स अ बिग डिजास्टर। ये देखिए, व्हाई डज केरल नीड दिस प्रोजेक्ट, व्हाट इज दिस प्रोजेक्ट ऑल अबाउट? इट्स अ रेलवे, रेलवे प्रोजेक्ट टू, इट्स अ रेलवे ट्रांसपोर्टेशन प्रोजेक्ट to ease the burden of the railways for local transportation. ये देखिए, अब आप कहेगा ठीक है सर, what is silver line? The proposed 529.45 km line will link Thiruvananthapuram to the, in the south to Kasaragod in the north, covering 11 districts through 11 stations. When the project is completed, one can travel from Kasaragod to Thiruvananthapuram in less than 4 hours at 200 km/h. ये देखिए, स्पीड, हाई स्पीड रेल लाइन है, हाई स्पीड रेल लाइन। ये देखिए, ऑन द एग्जिस्टिंग इंडियन रेलवे नेटवर्क इट नाउ टेक्स 12 hours टू ट्रेवल। ओके, 12 घंटे की जगह 4 घंटे, विल इट सेव द टाइम? दिस इज वाई द गवर्नमेंट ऑफ केरल इज कीन ऑन फिनिशिंग द प्रोजेक्ट, द डेडलाइन ऑफ द प्रोजेक्ट इज 2025। ये देखिए, 12 घंटे की जगह 4 घंटे में पहुंचाएगा ये इन इस 530 km के डिस्टेंस को। एंड अर्बन पॉलिसी एक्सपर्ट्स हैव लॉन्ग बीन आर्ग्यूइंग दैट द एग्जिस्टिंग रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर इन केरल कैनॉट मीट द डिमांड्स ऑफ फ्यूचर। ये देखिए, मोस्ट ट्रेन्स रन एट एन एवरेज स्पीड ऑफ 45 km/h ड्यू टू अ लॉट ऑफ कर्व्स एंड बेंड्स ऑन द एग्जिस्टिंग स्ट्रेच। गवर्नमेंट क्लेम्स द सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट कैन टेक अ सिग्निफिकेंट लोड ऑफ ट्रैफिक ऑफ द एग्जिस्टिंग स्ट्रेच and make travel faster for commuters, which in turn will reduce congestion on roads and help reduce accidents. Road congestion bhi reduce ho jayega. Ek tarah ka metro jaise kaam kar raha hai Delhi ke aas paas NCR mein, waise hi silver line project Kerala mein kaam karega. But students, this project is being protested by the locals and also by the environmental experts, because it's going through the Western Ghats biodiversity rich region. I hope you agree with me, Western Ghat biodiversity rich region, इसीलिए इसका position चल रहा है। ये देखिए, so go through this article, I have discussed this article in the month of March or April, it had come up in the Indian Express itself, and ये article देख लीजिएगा, ये Indian economy transport में link कर सकते हैं, transportation infrastructure में ये नया step है, लेकिन इसकी negativities है, it's all about this environment versus development debate coming up. ये देखिए, environmental versus development debate coming up, do you agree? अभी चार धाम project go ahead दिया गया, it was defense versus development debate, now this is environment versus, sorry, defense versus environment debate, चार धाम में था, यहां पे development versus environment debate। ये देखिए, और मैं बता दूं ये बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट रीजन है वेस्टर्न घाट्स, आपको ही पता है स्टूडेंट्स, यस इट्स अ बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट रीजन। यस, हॉटस्पॉट्स क्या होते हैं आपको पता होगा, नॉर्मन मेयर्स ने ये कंसेप्ट दिया था और प्रीलिम्स, इट्स 8 o'clock, प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स का कंसेप्ट। ये देखिए,
चलिए आगे बढ़ जाएं, अगला टॉपिक जीएस पेपर 3, 1 और 3 इंडिया एंड वर्ल्ड ज्योग्राफी इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट डिजास्टर मैनेजमेंट साइंस एंड टेक से पहला न्यूज, इंडियन आर्मी इंडक्ट्स इंडिजिनसली बिल्ट AERVs, AERVs आर आर्मर्ड इंजीनियर रिकॉग्नाइजेंस व्हीकल्स, ये देखिए AERV, ये देखिए तो ये बिल्डअप किया है किसने, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड पुणे यूनिट, दिस इज अ PSU पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। देखिए ये व्हीकल है क्या, ये इट्स अ व्हीकल, यू कैन सी इट्स अ व्हीकल, इस व्हीकल का क्या काम रहेगा, दिस व्हीकल विल बी यूज, ये देखिए इट्स अ एम्फीबियस इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल, ये देखिए एम्फीबियस, वाटर में भी जाएगा जमीन पे भी रन करेगा, क्या बात है, वाटर में कहा जाएगा रन ऑफ कच्छ, डू यू एग्री टेल मी स्टूडेंट्स, यस एंड वाटर में एंड जमीन के ऊपर इट कैन डू सर्वेज ऑल्सो, इट हैज वेरियस मशीन फिटेड, इट कैन डू अ रिकॉग्नाइजेंस सर्वे नेविगेशन, मीन्स ह्यूज एंड कॉम्बैट कैपेबिलिटीज, सब कुछ है, सर्वे करने की कैपेबिलिटी, कॉम्बैट कैपेबिलिटी, सब कुछ इस व्हीकल के अंदर है। एंड सबसे बड़ी बात, 90% ऑफ द कॉम्पोनेंट्स यूज आर इंडिजिनस, आत्मनिर्भर भारत अभियान, सेल्फ रिलायंट इंडिया मिशन का ये केस स्टडी, ये देखिए केस स्टडी, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट, इंडिया सक्सेसफुली टेस्ट प्रलय, प्रलय वॉज लॉन्च फ्रॉम डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम आइलैंड अराउंड 10:30 AM ऑन वेडनेसडे, इंडिया वेडनेसडे सक्सेसफुली कंडक्टेड द मेडन फ्लाइट टेस्ट ऑफ इंडिजिनसली डेवलप्ड सरफेस टू सरफेस मिसाइल प्रलय ऑफ द ओडिशा कोस्ट, ये देखिए एंड ये देखिए लिखा हुआ है प्रलय के क्या फीचर्स हैं यहाँ पे, ये देखिए आउट हियर बैलिस्टिक मिसाइल एंड दिस सिग्निफाइड दैट दिस सिग्निफाइज विद अ रेंज ऑफ 150 to 500 kilometers, ये देखिए प्रलय इज पावर्ड विद सॉलिड प्रोपेलेंट रॉकेट मोटर, अब इतना डिटेल्स इंपॉर्टेंट नहीं है, बट द मिसाइल गाइडेंस सिस्टम इंक्लूड स्टेट ऑफ द आर्ट नेविगेशन एंड इंटीग्रेटेड एवियोनिक्स, सो दिस सिग्निफाइज इंडिया डिफेंस इज गेटिंग अपग्रेडेड एवरी डे अपग्रेडेड विद दिस टेस्ट, यस ये देखिए, सो दैट्स इट स्टूडेंट्स, ये प्रलय एंड दिस आर्मर्ड व्हीकल दोनों को डिफेंस में लिंक कीजिएगा, आर्मर्ड व्हीकल को सेल्फ रिलायंट इंडिया में लिंक कीजिएगा, प्रलय को भी सेल्फ रिलायंट इंडिया में, देखिए ये कंप्लीटली इंडिजिनसली डेवलप्ड है, ये देखिए सरफेस टू सरफेस मिसाइल इन द सेम वे एज अग्नि एंड पृथ्वी, डू यू एग्री, अग्नि एंड पृथ्वी आर ऑल्सो सरफेस टू सरफेस मिसाइल, ये देखिए तो सेल्फ रिलायंट इंडिया ऐसे कैन कम अप, मुझे तो लग रहा है, ठीक है अब देखा जाए, और डिफेंस में देख लीजिएगा, एंड उसके पहले वी सॉ द सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट, वी ऑल्सो सॉ यूनिकॉर्न्स इन इंडिया, वी ऑल्सो सॉ टाटा स्टील UK प्लांट, वी ऑल्सो सॉ यूरोपियन यूनियन पोलैंड एक्शन, वी ऑल्सो सॉ इंडिया म्यांमार गुडविल डिप्लोमेसी, वी ऑल्सो सॉ इंडिया मॉरिशियस कॉम्पिटिशन कमीशन कोऑपरेशन, वी ऑल्सो सॉ स्टूडेंट्स द चेंजेस टू मैरिज एज एंड इम्पैक्ट्स रिपरकशंस and hallelujah church and temple share the unified spirit and also parliamentary sessions and uska efficiency, to chaliye aaj ka session yahi samapti ki taraf students se milte hain aadhe ghante mein the concept youtube channel ke upar jahan dekhenge hum log articles editorial discussion aaj ke liye, namaskar students, jai hind, I hope you enjoyed the session, so come up upon the telegram channel and follow me out there, aur wahan se the concept youtube channel 30 minutes we'll be meeting out there, that's it, take